अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूं मिर्ज़ा इमरान और आप देख रहे हैं टेक्निकल मिर्ज़ा इमरान। फ्रेंड, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हम माउस क्लिक की साउंड को कैसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। आप देखते हैं कि हम ऑफिस टाइमिंग में या रात के टाइम अपना लैपटॉप या कंप्यूटर यूज़ कर रहे होते हैं, तो हमें एक अनोइंग सा साउंड बार बार क्लिक करने पर मिलता है। तो हम उस साउंड को कैसे इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, जिन भाइयों ने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बने बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। उसके लिए सबसे पहले आपने स्टार्ट बटन पर जाना है। स्टार्ट बटन पर जाते ही आपने कंट्रोल पैनल में चले जाना है। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद आपने साउंड में चले जाना है। साउंड में जाने के बाद आपके सामने 4 ऑप्शन विजिबल हो जाएंगे: प्लेबैक, रिकॉर्डिंग, साउंड, कम्युनिकेशन। आपने अगेन साउंड में चले जाना है। साउंड में जाने के बाद प्रोग्राम इवेंट आपके सामने शो हो रहा है। आपने स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है और यहाँ स्लैश कर देना है इंटरनेट एक्सप्लोरर, विंडोज एक्सप्लोरर। विंडोज एक्सप्लोरर में स्लैश करने के बाद आपने नीचे स्टार्ट नेविगेशन, तो उस पर डबल क्लिक कर देना है। डबल क्लिक करते ही आपको साउंड का ऑप्शन विजिबल हो जाएगा। मैंने यहाँ ऑलरेडी इसको नन किया हुआ है, लेकिन आपके सामने कुछ इस तरह शो होगा। विंडोज नेविगेशन स्टार्ट, आपके सामने विंडोज नेविगेशन स्टार्ट हो रहा होगा। तो आपने इसे सिंपली ऊपर जाकर नन कर देना है। नन करते ही आपने अप्लाई कर देना है और इसे ओके कर देना है। तो इस तरीके से आप अपने कंप्यूटर में साउंड माउस की डबल क्लिक किए साउंड को इनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कर दें और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह।